तो गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। तो अभी हम जस्ट नहा के आए हैं और हमने अभी भगवान का पूजा कर लिया है। तो अभी सुबह के 11 बज रहे। तो आज मैं सुबह 8 बजे जिम जाने वाला था, पर मुझे रात को हमारे घर पे लाइट नहीं थी और इन्वर्टर था पर उसका पंखा बहुत स्लो चल रहा था और मच्छर काट रहे थे। तो मुझे रात को 2-3 बजे नींद आई, तो इसलिए मैं सुबह 9:30 तक सो गया। तो अभी हमने घर का सब काम कर लिया है। अभी कॉफ़ी बना रहे, फिर कॉफ़ी पी के जिम जाएंगे। फिर जिम जाने के बाद अपना बाकी सारा काम करेंगे। You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. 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 You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now
holding on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now. तो अभी हम जिम से घर आ गए। वो जिम क्या पे मैं वीडियो निकालना भूल गया है एंडिंग में। तो अभी जिम से हम घर पे आ गए। तो अभी हम बेसन और उसमें 3 अंडे मिलाएंगे और उसका पराठा जैसा बनाएंगे और फिर खाएंगे वो पोस्ट वर्कआउट में। तो आज बारिश बहुत हो रही थी तो मौसम बहुत ठंडा था तो आज जिम में मजा आ गया पूरा। वरना ऐसा यूजुअली क्या अभी गर्मी का टाइम चालू है ना तो गर्मी के टाइम गर्म हो रहा था। अभी बारिश आ गई तो मौसम बहुत ठंडा था, बहुत ठंडा लग रहा था। तो अभी पोस्ट वर्कआउट मील बनाएंगे और थोड़ा बहुत घर का काम करेंगे। ये देखो घर पे थोड़ा पानी हो गया है, अभी इसको पोंछेंगे थोड़ा और फिर घर का काम करके अपना काम करेंगे। हुआ क्या था, मैं जिम के लिए निकला था घर से लगभग जिम के लिए मैं लगभग घर से 11 बजे निकला था और रास्ते में ऐसा धीरे धीरे पानी गिर रहा था पर मुझे नहीं पता था कि बारिश आएगी। तो मैं जल्दी जल्दी चल रहा था, अचानक से जोर से बारिश आ गई तो मुझे रुकना पड़ा एक जगह पे। फिर वहां पे आधे घंटे रुकने के बाद तब मैं निकला। 11:50 को मैं जिम पहुंचा तो उसमें लेट हो गया। तो अभी अब काम करते हैं, पोस्ट वर्कआउट मिल खाते और काम करते हैं। इसमें हमने मिलाए 3 अंडे और 100 ग्राम बेसन। तो मैंने नापा नहीं, ऐसे अपने अंदाजे से डाल दिया। अभी इसमें थोड़े मसाले डालेंगे और कांदा, प्याज, आलू, टमाटर डाल के इसका चीला, हम लोग के भाषा में इसको चीला बोलते हैं, इसका चीला बनाएंगे। फिर तो अभी इसको हमने पैन में डाल दिया है। अभी इसको पक जाता है तो इसको खाते हैं। फिर ये हमारा बन के तैयार हो गया है। अगर आपके पास भी बजट कम है तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। इसमें बस 3 अंडे मिलाए मैंने और बेसन मिलाया है और कुछ मसाले डाले बस, और टमाटो एंड ओनियन डाले बस। तो ये बन के तैयार हो गया हमारा। अभी इसको खाते हैं, थोड़ा काम करते हैं अपना। तो अभी 4 बज रहे हैं तो अभी हम कंप्यूटर क्लास जा रहे हैं। अभी तैयार हो गए बैग वैग लेके। तो अभी कंप्यूटर क्लास जाएंगे, घर पे आते हैं और फिर एक स्मूदी बनाते हैं, ओट्स की स्मूदी बनाते हैं। तो अभी चलते क्लास जाते हैं कंप्यूटर क्लास। तो एक क्विक अपडेट, बारिश होने लगी तो हम अभी क्लास नहीं जाएंगे क्योंकि छाता, मतलब कि बारिश बहुत दिन बाद आई ना तो छाता अभी घर में है नहीं। तो अभी आज हम क्लास कैंसिल हो गया हमारा, क्लास नहीं जाएंगे। तभी बैठते घर पे कुछ काम करते हैं। ये देखो, अगर आपको दिख रहा है कि वीडियो में पता नहीं पर बारिश देखो हो रही है धीरे धीरे। हम जाएंगे तो भीग जाएंगे इसमें। तो आज क्लास नहीं जा रहे, आज क्लास कैंसिल। अभी ये ओट्स केला दूध का शेक है तो अभी ये पीते हैं बस। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना।